أقول وبالله التوفيق الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما لیول ون ہے سبق نمبر 23 ہے پارہ نمبر 6 ہے اور سورۃ المائدہ کی آیت نمبر 24 سے لے کر 50 تک ہم انشاءاللہ آج یہ کل 26 آیات پڑھیں گے میں اشارہ کرتا جاؤں کہ جو آج کی آیات کا بیسک ٹاپک ہوگا یا آج کے 5 صفحات کا بیسک ٹاپک وہ یہ ہے کہ جو اللہ رب العزت نے نازل کیا اس کے مطابق فیصلہ کرنا ہے یہود کے آپس میں اختلاف ہو گیا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آئے فیصلہ کروانے کے لیے اور انہوں نے یہ چاہا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم جو فیصلہ کریں گے وہ ان کی خواہشات کے مطابق کریں گے حق نہیں بلکہ ان کی خواہشات کے مطابق تو شریعت اسلامیہ میں ایسا نہیں ہوتا کسی کی خواہشات کو نہیں دیکھا جاتا تو اس بارے میں اللہ رب العزت کی طرف سے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو کئی جو ہے وہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو مخاطب کیا گیا اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ کے نازل کردہ کتاب کے مطابق فیصلہ کرنے کے بارے میں اور پوری امت کو بلکہ حکم دیا گیا تو آج ہم انشاءاللہ آیات کے اندر ان مختلف موضوعات کو پڑھیں گے کل کے موضوع کو مکمل کرتے ہیں کل میں نے آپ کو بتایا تھا کہ ہم پہنچے تھے کہ بنی اسرائیل کو حکم دیا جا رہا ہے حضرت موسیٰ علیہ السلام کی طرف سے کہ اللہ نے تم پر کرم کیا اللہ نے تم پر بڑے انعامات کیے اب اللہ نے یہ وعدہ کیا تمہارے ساتھ کہ ارض مقدسہ جو ہے جو بیت المقدس ہے اس کو فتح کرنے کا اللہ نے وعدہ کیا لیکن تم تیار تو ہو بنی اسرائیل تیار نہیں ہو رہے آج کا پہلا ٹاپک اسی بارے میں ہے پھر ان کے اس رویے کی بنا پر انہیں جو سزا بھگتنی پڑی اس بارے میں ہے پھر آدم علیہ السلام کے جو دو بیٹے ہیں حابیل قابیل ان کا واقعہ ہے اور اس کی مکمل تفصیل ہے جی انکار داخلہ سے کہاں داخلے سے وہ جو بیت المقدس میں انہوں نے داخل ہونا تھا اس سے انکار قالو اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم قالو انہوں نے کہا یا موسیٰ اے موسیٰ علیہ السلام انا بے شک ہم لن ندخلها ہرگز داخل نہیں ہوں گے دیکھیں فعل مضارع ہے لن ہمیشہ فعل مضارع کے ساتھ آئے گا نفی کا معنی پیدا کرے گا فیوچر کا معنی پیدا کرے گا ہم ہرگز داخل نہیں ہوں گے ابداً کبھی بھی نہیں ما دامو جب تک وہ ہے فیہا اس میں جب تک وہ لوگ اس زمین میں ہیں ہم داخل نہیں ہوں گے فذهب جائیے انت آپ وربک اور آپ کا رب فقاتلا اور آپ دونوں کی تال کیجئے دو کے لیے امر کا لفظ ہے قاتلا جمع کے لیے ہو تو قاتلو واحد کے لیے ہو تو قاتل یہ دو کے لیے قاتلا آپ دونوں کی تال کیجئے انا بے شک ہم ہا ہونا یہاں پر قاعدون بیٹھے ہوئے ہیں انا ہا ہونا قاعدون بے شک ہم یہاں پر بیٹھے ہوئے ہیں قال حضرت موسیٰ علیہ السلام نے فرمایا ربی اے میرے رب انی بے شک میں لا املیکو نہیں میں مالک نہیں میں طاقت رکھتا الا نفسی مگر اپنی جان کی وہ اخی اور اپنے بھائی کی اے اللہ میں اپنے بارے میں یا اپنے بھائی کے بارے میں کہہ سکتا ہوں حضرت ہارون علیہ السلام کی طرف اشارہ ہے ففرق بیننا اے اللہ تو فرق ڈال دے ہمارے درمیان تفریق کر دے وبین القوم الفاسقین اور جو فاسق قوم ہے اے اللہ ہمارے اور فاسق قوم کے درمیان میں فرق کر دے گویا کہ حضرت موسیٰ علیہ السلام نے اپنی قوم کے لیے ایک قسم کی بدعا کر دی اور آپ کے علم میں ہے کہ کس کس آزمائش سے حضرت موسیٰ علیہ السلام نے اپنی قوم کو نکالا قوم کا رویہ مسلسل قوم کا رویہ کیا رہا اب یہ جو الفاظ ہے فذهب انت وربک فقاتل انا هاهنا قاعدون ہمیں بھی بعض احادیث کے اندر یہ ملتے ہیں بدر کا موقع ہے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم صحابہ سے مشورہ مانگ رہے ہیں انصار یہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم یہ چاہ رہے ہیں کہ انصار میں سے کوئی صحابی اٹھے اور کہے اور آج صلی اللہ علیہ وسلم کی معاونت کے بارے میں کہے تو انصار کے صحابی اٹھتے ہیں اور انہوں نے اٹھ کر کیا کہا اے اللہ کے رسول ہم آپ سے کبھی بھی ایسے نہیں کہیں گے جیسا کہ
हजरत मूसा अलैहिस्सलाम के साथियों ने उनसे कहा था कि फ़ज़बन तवरबुका फ़क़ातिल इन्नहा हुना क़ाइदुन, हम ऐसे नहीं कहेंगे कभी भी, बल्कि हम आपके साथ लड़ने और मरने के लिए तैयार हैं। तो ये जो अल्फाज हैं, ये देखिए इन अल्फाज को आप जरा अंदाजा कीजिए कि फिरौन से निजात मिली, आंखों के सामने वो गर्क हुआ। अब मूसा अलैहिस्सलाम ने 12 नकीब मुकर्रर किए, 12 कबाइल हैं, 12 सरदार मुकर्रर किए कि वो अपनी अपनी कौम की तरफ से जवाब दे होंगे और कौम जिहाद करने से और वहां अर्द मुकद्दस में दाखिल होने से मुकर गई, हालांकि अल्लाह ने मदद का भी वादा किया। काला कहा फइन्नहा मुहर्रमतुन अलैहिम, बेशक ये जमीन, बेशक ये अर्द मुकद्दस जो है मुहर्रमतुन, मुहर्रम है, हराम है, अलैहिम उन पर 40 सना 40 साल, यतीहून फिल अर्द, वो जमीन में फिरेंगे, जमीन में सजा को भुगते हुए वो फिरेंगे और ये अर्द मुकद्दसा में 40 साल तक दाखिल नहीं हो सकते। फला तसर, बस अब ना अफसोस कीजिए, अल कौम फासिकीन, फासिक कौम पर। मूसा अलैहि सलाम से कहा जा रहा है कि आपको परेशान होने की या दुख उठाने की बात नहीं है, फासिक कौम पर आप अफसोस ना कीजिए, 40 साल तक ये दाखिल नहीं। अब अल्लाह ने हुक्म दिया था, अल्लाह के नबी रसूल हजरत मूसा अलैहि सलाम फरमा रहे हैं चलो नहीं जा रहे, इनकार कर दिया, फ़ज़बन तवरबुका फ़क़ातिला, आप और आपका रब जाएं और जाकर दोनों लड़े, हम तो यहीं बैठे ही नहा उना कायदून, तो फिर 40 साल तक अल्लाह की तरफ से आजमाइश है कि यहीं बैठे रहोगे। और बिल्कुल ऐसा ही हुआ, यहूद अपनी तारीख से वाकिफ है कि 40 साल तक वो अर्ज़ मुकद्दसा के अंदर दाखिल नहीं हो सके। फलतअसअ अलल कौमिल फासिकीन, जी तो हजरत मूसा अलैहिस्सलाम और उनकी कौम और खासकर जिहाद के लिए जब बुलाया गया तो कौम का क्या रवैया था, तफसील के साथ बयान किया गया। अब हम चलते हैं हजरत आदम अलैहिस्सलाम के जो दो बेटे हैं हाबील और कबील, उनके वाकये की तरफ। जी वाकये के अंदर बड़ा सबक है, बहुत सबक है, जिसके अंदर हमें पता चलता है कि कबूलियत के लिए क्या चीज लाजमी है, अल्लाह किससे आमाल को कबूल करता है। पहले तर्जमा सुन लीजिए तीनों आयात का, उसके बाद हम मुख्तसर तफसील की तरफ आते हैं। वतलु अलैहिम, तिलावत कीजिए उन पर, नबा अबनी आदम बिलहक, आदम के दो बेटों का किस्सा, बिलहक हक के साथ, इज जब करबा, तस्मिया का लफ्ज है, आप लैंड फाइल में पढ़ चुके हैं, दो के लिए बोले गए करबा, उन दोनों ने कुर्बानी की, कुर्बानन कुर्बानी करना, फतुकुबिला फेल मजहूल है, पैसिव वाइज है, बस कबूल कर ली गई, मिन अहदिहिमा उन दोनों में से एक से, वलम युतकब्बल और नहीं कबूल की गई, मिनल आखरी दूसरे से, कौला उसने कहा, वो दूसरा जिसे नहीं कबूल की गई उसने कहा, लअक्तुलन्नका मैं जरूर तुझे कत्ल करूंगा, पहले से कहा जिसकी कुर्बानी कबूल हुई थी, दूसरे ने पहले से कहा कि मैं जरूर तुम्हें कत्ल करूंगा। कौला, चले यहीं पर हम यह समझ लेते हैं कि हाबील और काबील ये दो भाई थे आदम अलैहि सलाम के बेटों में से, तो बताइए कि इनमें से कातिल कौन था और मकतूल कौन था, चैट में बताइए इनमें से कातिल कौन था और मकतूल कौन था। जी कौला इन्नमा यतकब्बलुल्लाहु मिनल मुत्तकीन, रिजवाना खान है आपका जवाब दुरुस्त है। असफर आलम आपका जवाब दुरुस्त है। मोहम्मद कबीर आपका जवाब दुरुस्त है और सादिक अबेद आपका जवाब दुरुस्त है। माशाल्लाह उसके बाद कई जवाब दुरुस्त आ रहे हैं। अच्छा लेकिन कुछ जवाब बीच में कुछ चंद हैं लेकिन वो दुरुस्त नहीं है। हमारे उस्ताज़ हमें ये कहा करते थे कि आप काबिल को याद रखें। देखिए जैसे काबिल, काबिल के लिए शुरू में क्या है, काफ और अलिफ है ना, काबिल तो जो काबिल था वो कातिल था, काबिल कातिल, और दूसरा क्या है हाबिल तो वो मकतूल था, ठीक है। तो काला कहा, किसने कहा, अब ये इस कहा से मुराद कौन है जी, कहा हाबिल ने, यानी जो मकतूल था हाबील, उसने कहा क्या कहा, इन्नमा यतकब्बलुल्लाहु मिनल मुत्तकीन, बस सिर्फ अल्लाह तो मुत्तकीन से ही कबूल करता है,
बात तो यह है कि बस अल्लाह मुत्तकीन से ही कबूल करता है, तकब्बलुल्लाह अल्लाह कबूल करता है मिनल मुत्तकीन मुत्तकीन से। उसने कहा हाबील ने काबील से कहा लइन बसत इलैया यदका, अगर तूने बढ़ाया मेरी तरफ अपना हाथ, लइन अलबत्ता अगर बसत तूने फैलाया बढ़ाया इलैया मेरी तरफ यदका अपना हाथ, लितक्तुलनी ताकि तू मुझे कत्ल करे, मा अना नहीं हूं मैं बिबासितिन फैलाने वाला, यदैया अपने यदिया दो नहीं बल्कि एक है ना, यदिया अपने हाथ को, इलैका तेरी तरफ, ली अक्तुलका ताकि मैं तुझे कत्ल करूं, अगर तूने मेरी तरफ हाथ बढ़ाया मुझे कत्ल करने के लिए तो मैं तेरी तरफ हाथ बढ़ाने वाला नहीं, तुझे कत्ल करूं मैं, इन्नी अखाफुल्लाह बेशक मैं अल्लाह से डरता हूं, रब्बिल आलमीन जो तमाम जहानों का रब है, बेशक मैं अल्लाह से डरता हूं जो तमाम जहानों का रब है, इन्नी उरीदू बेशक मैं चाहता हूं क्या, अन तबूआ ये कि तू अपने सर ले ले, तू लौटे, भी इस्मी मेरे गुनाह के साथ, वह इस्मी का और अपने गुनाह के साथ, मेरे और अपने गुनाह तेरे सर ही पड़ जाए, फतकूना बस तू हो जाए मिन अस्हाबिन नार आग वालों में से, वज़ालिका और यही है जज़ा उज़्ज़ालिमीन जुल्म करने वालों का बदला, यही है जुल्म करने वालों का बदला, अल्लाह अकबर। तो ये हजरत आदम अलैहिस्सलाम के दो बेटे हैं, उस वक्त कुर्बानी के कबूल होने की अलामात थी, मुख्तलिफ रिवायात के अंदर है आसमान से आग आती थी कुर्बानी कबूल होने की ये अलामत थी, तो इसके अलावा दीगर रिवायात भी हैं, बहरहाल उन्हें पता चल गया कि जो हाबील थे वो मुत्तकी थे, अल्लाह से डरने वाले थे, अल्लाह ने उनकी कुर्बानी को कबूल किया, काबील जो थे वो मुत्तकीन में से नहीं थे, उनकी कुर्बानी नहीं कबूल हुई। अब हसद की बिना पर, बुग्ज की बिना पर, तकब्बुर की बिना पर काबील ने क्या कहा कि मैं जरूर तुझे कत्ल करूंगा, उन्होंने कहा कि अगर आप मुझे कत्ल करेंगे तो मैं आपको कत्ल नहीं करूंगा, मैं आपको कत्ल नहीं करूंगा जी। तो ये उनका वाकया आगे चल रहा है, अगले टॉपिक के अंदर देखिए क्या हुआ, फतवअत लहू नफ्सुहु कत्ल अखीही, तवअत का मतलब होता है कि किसी काम को यानी मुज़य्यन बना देने के माना में आता है कि फतवअत लहू नफ्सुहु उसकी नफ्स ने उसके लिए आसान कर दिया, मुज़य्यन कर दिया, खूबसूरत कर दिया, क्या कत्ल अखी ही अपने भाई को कत्ल करना, उसकी नफ्स ने कहा आप कत्ल करें ये तो बहुत अच्छा है, फ़क़तलहू बस उसने उसको कत्ल कर दिया, फ़क़तला बस काबील ने कत्ल कर दिया हूं हाबील को, फ़अस्बहा बस वो हो गया मिनल खासिरीन खसारा पाने वालों में से। अब जब देखिए उसने उसको पता चला कि उसने अपने भाई के साथ ये जुल्म कर दिया, अब ये परेशान हो गया कि वो दफन कैसे करे, ये रोए जमीन पर होने वाला पहला कत्ल था, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कयामत तक जो कत्ल होते रहेंगे उनका गुनाह हाबील के साथ, जो काबील है, काबील जो कातिल है उसके सर भी जाता रहेगा, अल्लाह अकबर, क्योंकि उन्होंने इस बुराई का आगाज किया। तो ये बहुत ही आप कह लीजिए कि जरूरी टॉपिक है कि जो बुराई का आगाज करने वाला है बाद में जितने लोग उस बुराई की तरफ जाएंगे उनका गुनाह जितना उनको गुनाह है उतना ही उसकी तरफ भी गुनाह लौटेगा जो उस बुराई का आगाज करने वाला है, जो उस बुराई का आगाज करने वाला है। फअस्बहा पस वो हो गया और किसमें से हो गया मिनल खासिरीन खसारा पाने वालों में से जी। हाँ जी स्लाइड में मिस्टेक है बिल्कुल, यहां पर काबील आना चाहिए, काबील जो है वो अपने नफ्स की माज मानकर, ये बिल्कुल स्लाइड के अंदर लिखने की गालबन गलती हुई, यहां पर काबील दुरुस्त है। फबअथल्लाहु गुराबन अब जब वो परेशान हो गया तो उसने ये देखा कि अब वो क्या करे, भाई का कत्ल तो हो गया अब वो क्या करे, फबअथल्लाहु गुराबन भेजा अल्लाह ने एक कौवा, यबहथु फिल अर्द जो कि खोद रहा था जमीन। अच्छा यब हसु का लफ्जी मतलब होता है तलाश करना, सर्च करने के लिए बहस का लफ्ज यूज करते हैं, बहस अरबी जुबान में सर्च के लिए यूज होता है, तो यब हसु का मतलब क्या हुआ, तलाश करने लफ्जी मतलब जमीन खोद कर, वो खोद रहा था फिल अर्दी जमीन में, ली यूरी यह हो ताकि उसको दिखाए, ताकि काबील को दिखाए
कैफा युआरी, कैसे वो छुपाए सौअत अखी, अपने भाई की लाश को, अपने भाई की लाश को वो कैसे छुपाए, वो कवा उसे दिखा रहा था। काला, कहा, किसने कहा, काबिल ने कहा, या वैलता, हाय अफसोस, या वैलता, हाय अफसोस, आजस्तु, क्या मैं आजीज आ गया हूं, अन अकूना, ये कि मैं हो जाऊं, मिसल हादल गोराब, इस कव्वे की तरह, क्या मैं इतना आजीज आ गया हूं कि मैं इस कव्वे की तरह हो जाऊं, फअवारिया सौअत अखी, पस मैं छुपाऊं अपने भाई की लाश को ऐसे, फअसबहा, पस वो हो गया काबिल, मिनन नादिमीन, नदामत, नादिम होने वालों में से, वो शर्मिंदा होने वालों में से हो गया, उसको अपनी गलती का एहसास हो गया जब उसने देखा कि एक परिंदा आया, और उसने मुख्तलिफ रिवायात के अंदर यह है कि उसने एक और परिंदा आया और उसने उस परिंदे को मारा, और मारने के बाद जमीन को खोद कर उसको उसमें दफन किया, तो ये दफन उस टाइम से चल पड़ा है, ये दफन उस टाइम से, और ये दफन तमाम शरीयतों के अंदर था, ये नहीं कि सिर्फ हमारी शरीयत इस्लामी में, तमाम शरीयतों के अंदर था, किसी भी शरीयत के अंदर जलाना या उसको गारों के अंदर या किसी जगह पर जेर ज़मीन महफूज कर देना, ऐसा कोई तरीका किसी भी शरीयत के अंदर साबित नहीं रहा, जो तमाम शरीयतों के अंदर हजरत आदम अलैहि सलाम से लेकर शरीयत इस्लामी हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तक, तमाम शरीयतों में जो दुरुस्त तरीका है वो क्या है, जमीन के अंदर दफन करने वाला। जी, तो अल्लाह रब्बुल इज्जत की तौफीक से हमने पेज नंबर 112 मुकम्मल किया, पेज नंबर 113 की तरफ चलते हैं, पारा हमारा छठा चल रहा है, और इसकी आयात इस पेज पर, 113 नंबर पेज पर जो आयात है वो 32 से लेकर 36 तक आयात हैं। हम अल्लाह रब्बुल इज्जत की तौफीक से इन आयात को पढ़ने जा रहे हैं, 5 आयात हैं, इनको 4 मौजूआत के अंदर तकसीम किया गया। जी, कौन कौन से मौजूआत हैं, सबसे पहले कत्ल के बारे में है, उसके बाद जमीन में फसाद फैलाने वालों के बारे में, फिर तकवा और वसीला वगैरह के बारे में, और क़यामत के दिन के अहवाल के बारे में। जी, तो एक शख्स का कत्ल गोया सब का कत्ल, इशारा यह है, और मौजू क्या है कि इंसानी जान की हुरमत और कदर कीमत कितनी है, इंसानी जान की हुरमत और कदर कीमत कितनी है। मिन अजली दालिका, मिन अजली दालिका, इसी वजह से, मिन अजली दालिका, इसी वजह से, कतबना, हमने लिख दिया, आला बनी इसराइल, बनी इसराइल पर, इसी वजह से हमने बनी इसराइल पर लिख दिया, क्या लिख दिया, अन्नहु मन कतल नफ्सन, ये कि जिसने किसी नफ्स को कतल किया, बिगैरी नफ्सिन, बगैर किसी नफ्स के, जिसने किसी नफ्स को कतल किया बगैर किसी नफ्स के, और फसाद इन फिल अर्द, या जमीन में फसाद करते हुए, फका अन्नमा, तो गोया के कतलन नासा, उसने कतल किया लोगों को, जमीन सब के सब को, वमन अहयाहा, और जिसने जिंदा किया मतलब बचाया किसी एक नफ्स को, फका अन्नमा, तो गोया के अहयन नासा, उसने बचाया लोगों को, जमीन सब के सब को, वलकद, और अलबत्ता तहकीक, जाअत हुम, आए उनके पास, रुसुलुना, हमारे रसूल, बिल बय्यिनात, वाज़े दलाइल लेकर, सुम्मा, फिर, इन कसीर मिनहुम, उनमें से बहुत ज्यादा ने, बाद दालिका, इसके बाद, फिल अर्द, जमीन में, लमुसरिफून, अलबत्ता जुलम करने वाले हैं, ज्यादती करने वाले हैं, इसराफ होते हैं ना हद से बढ़ना, तो जमीन में बहुत से लोग हैं जो हद से बढ़ने वाले हैं, ज्यादती करने वाले हैं। ठीक है जी, अब ये जो आयत करीमा है, इस आयत करीमा से हमें इंसानी जान की हुरमत के बारे में पता चलता है, इंसानी जान की हुरमत के बारे में पता चलता है कि एक जान का कत्ल पूरी इंसानियत का कत्ल है, और एक जान को बचाना पूरी इंसानियत को बचाने के मुतरादिफ है। अल्लाह अकबर। और अल्लाह रब्बुल इज्जत ने फरमाया, ये जो आदम अलैहिस्सलाम के बेटों से या उनकी कौम से ये तरीका कार चल पड़ा, इंसान आबाद होना शुरू हो गई जमीन के अंदर, तो तब से हमने बनी इसराइल पर भी यही लिखा था, और हमारे लिए भी यही है, मिन अजली दालिका कतबना आला बनी इसराइल, हमने बनी इसराइल पर लिखा था, और हमारे लिए भी यही है, हमारी शरीयत ने इंसानी जान की इस हुरमत को बाकी रखा, जैसे बनी इसराइल के अंदर थी वैसे हमारी शरीयत में भी बाकी रही।
अब जो दो आयात आ रही हैं आयत नंबर 33-34, इन दोनों आयात का जो टॉपिक है वो जमीन में फसाद करने वालों का अंजाम है, दुनिया और आखिरत में सख्त सजा है और अल्लाह तौबा करने वालों की तौबा को कबूल करता है। जी अब देखिए एक वाकया पेश आया, वाकई इस तरह पेश आया कि कुछ लोग जिन्होंने इस्लाम कबूल किया फिर वो मुर्तद हुए, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक शख्स, एक चरवाहा जो उनके साथ उनकी खिदमत के लिए मुकर्रर किया था, उन्होंने उस चरवाहे को कत्ल किया, जुल्म के साथ कत्ल किया और सारे जो जानवर थे वो लेकर भाग गए। मदीना मुनव्वरा के गिर्दो नवा में वो आबाद थे, इस्लाम कबूल करने के आए, वहां पर आबाद हुए। अब देखें जब वो भाग गए, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को पता चलता है, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनके पीछे कुछ लोगों को भेजा, तो ये दो आयात उनके बारे में है। आप जरा तर्जमा सुनिए, आपने इसका पस मंजर जान लिया, शान नज़ूल जान लिया कि इन आयात को क्यों नाजिल किया गया। तर्जमा सुनिए, इन नमा बस या सिर्फ जज़ा उल लदीना, उन लोगों का बदला जो युहारिबून अल्लाह व रसूलहु, अल्लाह और उसके रसूल से जंग करते हैं, लड़ाई मोल लेते हैं, जंग करते हैं, हर बिसी से है, वयसअउना और कोशिश करते हैं, फिल अर्दी जमीन में, फसादा फसाद की, सआ यसआ कोशिश करने के माना में, फसआउ इसी से सूरतुल जुमा में फसआउ इला जिक्रिल्ला फेल अमर, तो यसअउना कोशिश करते हैं जमीन में फसाद फैलाने की। अच्छा उनका जजा, उनका बदला क्या है, जजा उल्लादीन, उनका बदला, चले जी बदला आ रहा है, अयुकत्तलू ये कि उनको कत्ल कर दिया जाए, फेल मजहूल, तीनों फेल मजहूल है, औ युसल्लबू या उन्हें सूली पर लटका दिया जाए, औ तुकत्तअ अयदीहिम व अरजुलहुम मिन खिलाफ, या उनके हाथों को और उनके पांव को काट दिया जाए, तुकत्ता काट दिया जाए, अईदीहिम उनके हाथों को, व अर्जुलहुम और उनके पांव को, मिन खिलाफ, इन खिलाफ से, खिलाफ का क्या मतलब, मुख्तलिफ से, कि अगर दायां हाथ काटा जा रहा है तो फिर बायां पांव, और अगर बायां हाथ काटा जा रहा है तो फिर दायां पांव, मतलब अपोजिट, औ युनफौफ मिनल अर्द या उन्हें जमीन से निकाल दिया जाए, मतलब यह कि उस मुल्क से उन्हें निकाल दिया जाए, मुल्क बदर कर दिया जाए, ठीक है, ذَلِكَ لَهُمْ خِزْيٌ ये उनके लिए रुसवाई है, फिर दुनिया दुनिया में, وَلَهُمْ فِي الْآخِرَةِ और उनके लिए आखिरत में عَذَابٌ عَظِيمٌ बड़ा अजाब है, إِلَّا الَّذِينَ تَابُوا मगर वो लोग जिन्होंने तौबा की, मिन قبل इससे पहले, अन تقدروا عليهم ये कि तुम उन पर غالب आओ, अन تقدروا ये कि तुम कुदरत रखो, عليهم उन पर, فَعْلَمُوا तो जान लो, أن الله بيشك الله غفور معاف करने वाला رحيم रहम करने वाला है। तर्जमा आपने सुना दोनों आयात का, तफसीर पहले भी बयान कर दी गई पसे मंजर की रोशनी के अंदर। तो अब देखिए उन्होंने वो जो जमीन में फसाद फैलाने वाले थे उन्होंने उनके साथ यही किया गया, उनके साथ यही किया गया कि उनके हाथ पांव, उन्होंने जिस चरवाहे को कत्ल किया था तो उसको ऐसे बेदर्दी के साथ कत्ल किया कि नाउज बिल्ला उनकी आंखों के अंदर गर्म सुइयां फेर दी और हाथ पांव पांव मुखालिफ सिमत से काट कर इस्लाम से मुर्तद होकर वो भाग गए। जब उनको पकड़कर लाया गया चरवाहे के साथ उन्होंने यही किया था कि चरवाहे को तड़पता उस हालत में छोड़कर वो भाग गए थे। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने किसास बदले में बिल्कुल यही किया कि उन सब की भी आंखों के अंदर सुलाइयां फेरी गई गर्म और उनके हाथों और पांव को मुखालिफ सिमत में काट कर उनको वहीं पर तड़पता छोड़ दिया गया यहां तक कि वो मर गए, जैसे कि चरवाहे के साथ उन्होंने ये सलूक किया था। तो बाज़ उलमा के यहां जो जमीन के अंदर फसाद फैलाना होता है, यानी एक होता है चोरी करना, उसकी भी सजा आगे आ रही है, आज हुदूद भी जिक्र होंगी, ये सजा है जमीन में फसाद फैलाने वाले, जमीन में फसाद फैलाने वाले, दहशतगर्दी लोगों के अंदर, खौफ के अंदर लोगों को मुब्तला करके उनको कत्ल करने वाले या उनके माल को उचक लेने वाले, ये उनकी सजा है। शरीयत इस्लामिया के अंदर फसाद फैलाने की बहुत कड़ी सजा है। हमारे दीन का नाम ही दीन इस्लाम है, ये अमन का दीन है, ये सलामती का दीन है, इसके अंदर फसाद या फितने की कोई गुंजाइश नहीं है। शरीयत इस्लामिया के अंदर फसाद फैलाने वालों की सजा को यह मुकर्रर किया गया।
हाँ अगर कोई तोबा कर ले तो फिर अल्लाह मुआफ करने वाला है। इससे पहले यानी जो भी इस्लामी शरीयत के अंदर हाकिम होगा उसने उसको पकड़ लिया और वो तोबा ताइब हो चुका है अपने इस काम से तो ठीक है, अल्लाह मुआफ करने वाला है, रहम करने वाला है। लेकिन अपनी उसी हठधर्मी पर अगर उसको पकड़ लिया गया तो फिर उसको यह सजा दी जाएगी। अब ये जो आया कि औतुकताईदी अर्जुल मिन खिलाफ, तो कत्ता फिल मोनस इसलिए आया क्योंकि आईदी अर्जुल जमा है तो आजा है, जमा है, जमा मुकस्सर है, जमा मुकस्सर मोनस के हुक्म में होती है। इस वजह से अई युकत्तलु ये कि उन्हें कत्ल कर दिया जाए, औ युसल्लबु या उन्हें सूली पर चढ़ा दिया जाए, औ तुक़त्तअईदीहिम वअर्जुलुहुम मिन खिलाफ या फिर उनके पाओ को हाथों को मुखालिफ सिमत से काट दिया जाए, मतलब मुख्तलिफ काट दिया जाए, औ युनफ़ौ मिनल अर्ज़ या उन्हें जमीन से निकाल दिया जाए, या उन्हें जमीन से निकाल दिया जाए, मुल्क बदर कर दिया जाए। बाज़ उलमा ने जो है वो उनके आमाल के मुताबिक इन सजाओं को मुकर्रर किया क्योंकि सजा मुख्तलिफ तरह की है, कत्ल करना, सूली चढ़ाना, हाथ पांव काटना और जमीन से निकालना, चार सजाएं हैं। तो उन्होंने चार जराइम जिक्र किए कि अगर ये मतलब अगर किसी ने माल भी लूटा और जिसका माल लूटा उसको कत्ल भी कर दिया तो ये चारों सजाएं उस पर लागू होंगी, या चारों में से पहली तीन उस पर लागू होंगी, कत्ल भी कर दिया जाए या सूली चढ़ा दिया जाए या सूली चढ़ाकर कत्ल कर दिया जाए और उसके हाथ पांव मुखालिफ सिमत में काट दिए जाए। फिर अगर किसी ने सिर्फ कत्ल किया तो उसके लिए एक सजा, अगर सिर्फ माल लूटा तो उसके लिए एक सजा। तो इस वजह से चारों सजाएं बनाकर अलग अलग भी कहा, और अगर कोई जैसे उन लोगों ने किया था अगर कोई इन सारे कामों में शरीक हो जाता है, किसी का माल भी लूटता है, दहशतगर्दी भी फैलाता है, कत्ल भी करता है तो उसके साथ ये सारी सजाएं उस पर लागू होंगी। जी बारकल्लाहु फीकुम। किसास के अहकाम आगे आ रहे हैं, किसास के अहकाम तफसील के साथ आ रहे हैं। अल्लाह रब्बुल इज्जत ने फरमाया या अय्युहल्लज़ीना आमनु, ए ईमान वालों, इत्तकुल्लाह अल्लाह से डरो, वबतगू और तलाश करो, इलैही उसकी तरफ, अलवसीला वसीले को, वजाहिदू और जिहाद करो, फी सबीलिही उसकी राह में, लअल्लकुम ताकि तुम तुफ्लिहून फला पाओ, ताकि तुम फला पाओ। ए ईमान वालों अल्लाह से डर जाओ और उसकी तरह वसीले को तलाश करो और उसकी राह में जिहाद करो ताकि तुम फला पाओ। जी आयात की तफसील की तरफ आते हैं। ईमान वालों अल्लाह से डर जाओ, तकवे का हुक्म, अल्लाह अकबर, हर दो तीन सफहात के बाद अल्लाह रब्बुल इज्जत इस हुक्म को दोहराते हैं, ए ईमान वालों अल्लाह से डरो, अल्लाह के तकवे को इख्तियार करो। ना सिर्फ ये बल्कि वबतगू इलैहिल वसीला, अल्लाह की तरफ वसीले को तलाश करो। वबतगू का मतलब तलाश करने में। अच्छा मोहतरम सामीन, ये वो आयत है जिस आयत को समझने में बहुत से मुसलमानों ने भी इस आयत को अच्छी तरह से नहीं समझा और वो ऐसी ऐसी बुराइयों के अंदर मुब्तला हो गए कि उन बुराइयों ने उन्हें शिर्क तक पहुंचा दिया। बाज़ औक़ात आप देखेंगे कि कोई मुसलमान किसी कब्र के आगे झुका होगा, आप उसे पूछेंगे कि आप इस कब्र के आगे क्यों झुके हैं, आप अल्लाह से क्यों नहीं मांगते, आप इस कब्र वाले से क्यों मांग रहे हैं, तो वो आपको जवाब ये देगा कि आप अल्लाह से कैसे मांग सकते हैं, ये अल्लाह का नेक बंदा था, आप इसको राजी करेंगे, आपसे राजी होगा तो अल्लाह आपसे राजी हो जाएगा। तो हम अल्लाह तक पहुंचने के लिए कोई वसीला तलाश कर रहे हैं। अब नऊज़ बिल्ला उन्होंने इस मुर्दा शख्स को वसीला समझा जो इतना मोहताज है कि वो खुद मनो मट्टी के नीचे है, जो अपने आप को जिंदा नहीं रख सका, जो खुद मट्टी के नीचे है, वो कैसे किसी की फरियाद रसी कर सकता है। तो नाउज बिल्ला ये वसीले का दुरुस्त मफहूम नहीं है शरीयत इस्लामिया में। वसीले का मतलब ये है कि अल्लाह तक पहुंचने के लिए कोई वसीला, मतलब कोई ऐसे आमाल करो जो तुम्हें अल्लाह तक पहुंचाए, आमाल करो, आमाल के जरिए पहुंचो, तुम ऐसे आमाल करो, नेकियां करो जो तुम्हें अल्लाह तक पहुंचा दे, नमाजें पढ़ो, तिलावत करो, तुम अल्लाह की राह में खर्च करो, हज उमरे की इबादत करो, ये है जायज वसीला, दुरुस्त वसीला जो अल्लाह तक पहुंचने के लिए, ये अमाल करो जो तुम्हें अल्लाह तक पहुंचाए। लेकिन हमारे मुआशरों के अंदर क्या कहा गया कि आपको अमल कुछ भी ना करना पड़े, आपको ना नमाजें पढ़नी पड़े, ना आपको रोजे रखने पड़े, ना आप हज उमरा करें, कुछ भी ना करें, हाँ आप किसी शख्सियत की तरफ निस्बत कर दें, उसको वसीला कह दें, वो आपको अल्लाह तक पहुंचाएगा। नाउज़ बिल्लाह मिन ज़ालिक, नाउज़ बिल्लाह मिन ज़ालिक। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने
अपने खानदान के लोगों को एक एक करके मुखातिब किया और फिर अपनी बेटी फातिमा रजी अल्लाह तआला अन्हा को मुखातिब किया और फरमाया, ऐ फातिमा तुम अमल कर लो, मैं तुम्हें अल्लाह के मुकाबले में किफायत नहीं करूंगा, मैं तुम्हें कोई फायदा नहीं पहुंचा सकूंगा अल्लाह के मुकाबले में। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बनु हाशिम को, बनु अब्दुल मुत्तलिब को, अपनी फूफी को, अपने चचाओं को, सबको मुखातिब करके फरमाया कि अमल कर लीजिए, मैं तुम्हें अल्लाह के मुकाबले में कोई फायदा नहीं पहुंचा सकूंगा। ये कहने वाले कौन है? अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। या उनके बाद किसी और से हम ये तवक्को कर सकते हैं कि वो हमें कुछ फायदा पहुंचाएगा? अल्लाह अकबर। अब जिसके बारे में ये गुमान है वो फायदा पहुंचाएगा, सबसे पहले ये सवाल कि क्या वो अपने आप को भी कोई फायदा पहुंचा सकेगा? आपको क्या पता अंबिया रुसुल हैं, अल्लाह के मुकर्रब बंदे हैं, या फिर अशरा मुबशरा हैं जिनके बारे में जन्नत की खुशखबरी है, बशारत है, इनके अलावा जो आम लोग हैं क्या वो अपनी जान के बारे में कह सकते हैं कि मैं इस्लाम की हालत में मरूंगा और मैं हर हाल में जन्नत में दाखिल होऊंगा? कोई इंसान या कोई इंसान दूसरे के बारे में ऐसी हतमी बात आग की या जन्नत की, जन्नत या जहन्नम की हतमी बात नहीं कर सकता। तो इस वजह से अल्लाह की तरफ वसीला तलाश करो, मतलब ऐसे अमाल करो जो तुम्हें अल्लाह तक पहुंचाए। बारकल्लाहु फीकुम। जी, और इसकी तरफ पहले भी दो तीन मरतबा जिक्र गुजर चुका है। जी, अगली आयत की तरफ आइए। क़यामत के दिन के अहवाल को बयान किया गया, इन्नल्लज़ीना कफ़रू, बेशक वो लोग जिन्होंने कुफर किया, अन्ना लहुम मा फिल अर्दि जमीअन, ये कि होगा उनके लिए जो कुछ जमीन में है सब का सब, वह मिसलहू माहू और उसकी मानिंद उस जैसा, यानी बेशक ये तर्जुमा भी कर सकते हैं, बेशक ये यकीनन उनके लिए अगर हो जो कुछ जमीन में है जमीअन सब का सब, अच्छा ना सिर्फ इतना बल्कि वह मिसलहू माहू और इस जितना और, लियफ्तदू बिही ताकि वो इसको फिदिया दे दे, मिन आजाब यौम कियामत, कियामत के दिन के अजाब के मुकाबले में, मा तुक्बिल मिनहुम, उनसे कबूल नहीं किया जाएगा, बोले उनसे कबूल नहीं किया जाएगा, वलहुम और उनके लिए आजाबुन, अजाब है, अलीम दर्दनाक, और उनके लिए दर्दनाक अजाब है। अगर वो कुफार, कुफार के और बकायदा हदीस के अंदर ये आया भी कि बाज जो कुफार हैं उनसे ये कहा भी जाएगा, जहन्नुम से उनको निकालकर उनसे ये कहा जाएगा कि अगर आपको पूरी जमीन के बराबर खजाना ये दे दिया जाए, जो कुछ जमीन में है दे दिया जाए, क्या आप इस अजाब के बदले में इसे अल्लाह के नामे देने के लिए तैयार है? तो वो फौरन अमादगी का इजहार करेंगे जहन्नुम के अजाब की सख्ती की वजह से। लेकिन अल्लाह ने फरमाया मा तुक्बिला मिनहुम, मा तुक्बिला मिनहुम। जी, वलहुम अज़ाबुन अलीम। बारकल्लाहु फीकुम। नसीम नासी साहब, बहुत अच्छा आपने इशारा किया कि आयत के शुरू में तकवे के बारे में कहा गया, या अय्युहल्लज़ीना आमनू तक़ुल्लाह, तकवा इख्तियार करो, और फिर वसीले का कहा गया, फिर जिहाद का कहा गया। देखिए, नहीं नहीं, तकवा है, जिहाद है, दरमियान में वसीला है, मतलब अगर अल्लाह तक पहुंचना है तो इन अमाल के जरिए पहुंचो, अल्लाह का तकवा इख्तियार करो, ईमान लेकर आओ जिसका जिक्र है, या अय्युहल्लज़ीना आमनू, और जिहाद है जो कि अफजल तरीन अमाल में से है। अल्लाह जी, तो अल्लाह रब्बुल इज्जत की तौफीक से हमारा तीसरा पेज है, सफर नंबर 114 है, पारा नंबर 6 है, आयात इस पेज के अंदर आयत 37 से लेकर 41 तक है। इन आयात को चार मौजूआत के अंदर तकसीम किया गया है। मौजूआत के अंदर वही जो जिक्र चल रहा है कुफार के बारे में कि वो जहन्नुम में होंगे, जमीन और जो कुछ इसके अंदर है और इस जितना और, वो फिदिया देने के लिए तैयार हो जाएंगे जहन्नुम के अजाब के बदले में, अभी उन्हीं का जिक्र चल रहा है इस पेज में। और इसी तरह शरीयत इस्लामिया के अंदर चोरी की क्या हद है, क्या हद मुकर्रर की गई है उस बारे में है, और जो तौबा और इस्लाह करे उस अल्लाह उसको मुआफ करने वाला है। मुनाफिकीन और यहूद के रवैये पर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को तसल्ली है, और यहूद की चंद कभी सिफात का जिक्र है। जी, युरीदूना, वो चाहेंगे, इरादा करेंगे, क्या अन यखरुजू, ये कि वो निकले, मिनन नारी, आग से, वो आग से निकलना चाहेंगे। अल्लाह ने फरमाया वमा हुम, और नहीं है वो भी खारिजी, ना निकलने वाले, मिनहा इससे, और नहीं है वो आग से निकलने वाले, वाला हुम, और उनके लिए आजाबुन, अजाब है, मुकीम, हमेशा का, मुकीम इकामत से ना ठहरने के माने में, हमेशा का अजाब है उनके लिए। ये कौन लोग हैं? जिन लोगों की मौत कुफर या शिर की हालत में हुई,
कुफर या शिर्क की हालत में उनकी मौत हुई है वो लोग हैं। आग से निकलना चाहेंगे लेकिन निकल नहीं पाएंगे और उनके लिए अजाबुन मुकीम है। जी फरमाया वस्सारिकु वस्सारिकातु, चोर और चोरनी, शरीयत इस्लामिया में चोर की हद है, चोर और चोरनी। फक्तअउ पस काट डालो, अईदियहुमा उन दोनों के हाथों को, जजाअन बिमा कसबा, ये बदला है जो उन्होंने कमाया, जजान बदला है बिमा उसका जो कसबा उन दोनों ने कमाया, नकालम मिनल्लाह अल्लाह की तरफ से सजा है, उनके हाथों की कमाई है और अल्लाह की सजा है। वल्लाहु और अल्लाह अजीजुन गालिब हकीम हिकमत वाला है, अल्लाह गालिब हिकमत वाला है। अल्लाहु अकबर। शरीयत इस्लामिया के अंदर चोर की सजा मुकर्रर कर दी गई। बास फुकहा ने मुतलक तौर पर कहा कि कोई भी चोरी हो उसकी सजा यही है। बास फुकहा ने कहा कि नहीं, वो चोरी जो है वो रुबो दिनार, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जमाने में जो दिनार होता था, रुबो का मतलब है उसका चौथा हिस्सा, अगर कोई चौथाई दिनार के बराबर माल या दिनार या उसके बराबर किसी चीज की चोरी करता है तो उसके हाथ काटे जाएंगे, उसका हाथ काटा जाएगा। अलबत्ता अगर इससे कम चोरी की है, मामूली सी चीज, तो उसका हाथ नहीं काटा जाएगा। शरीयत इस्लामिया के अंदर यह चोर की सजा है, जजा अंबिमा कसबा, जो उन दोनों ने किया ये उसका बदला है। नकल अमिन अल्लाह, और ये अल्लाह की तरफ से सजा है और अल्लाह गालिब हिकमत वाला है। अल्लाह अकबर। एक शख्स ने इस आयत करीमा की तिलावत की, वस्सारिकु वस्सारिकातु फक्तअउ अईदियहुमा जजा अंबिमा कसबा नकल अमिन अल्लाह, और उसमें उसने आखिर में गलती से कह दिया वल्लाहु गफूरुर रहीम, अल्लाह माफ करने वाला रहम करने वाला है। एक देहाती जो उसकी तिलावत को सुन रहा था तो उसने कहा कि ये रब का कलाम नहीं है, ये रब का कलाम नहीं है। अब जब ये अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जमाने के बाद का वाकया है, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बाद का वाकया, सहाबा के दौर का, अब जब उस सहाबी ने सुना कि इस देहाती ने आयत का इनकार कर दिया तो वो पकड़ कर गालिबन जो अमीरुल मोमिनीन हजरत उमर बिन खत्ताब है उनके पास लेकर आया कि इस शख्स ने आयत का इनकार कर दिया है, मुसलमान ने आयत का इनकार कर दिया। जब उन्होंने पूछा तो उन्होंने बताया कि यह रब का कलाम नहीं हो सकता, मैंने इससे पहले यह आयत करीमा नहीं सुनी ना मैं जानता हूं, लेकिन यह रब का कलाम नहीं हो सकता। कहा गया पढ़िए साहबी से क्या किस आयत के बारे में ये कह रहे हैं, तो उन्होंने बतलाया कि आयत है वसारिको वसारिका तो, और उन्होंने गलत पढ़ी, आखिर में उन्होंने कहा वल्लाह गफूर रहीम। तो देहाती ने कहा देखें ये कैसे हो सकता है कि अल्लाह जो है वो किसी सजा का और हद का जिक्र करे और फिर गफूर रहीम मुआफ करने वाला रहम करने वाला है, यहां पर यह सिफात आ ही नहीं सकती, तो ये रब का कलाम नहीं है। तो पता चला वाकियतन वो देहाती दुरुस्त था, ये रब का कलाम नहीं था, बल्कि रब का कलाम क्या है, वल्लाहु अजीजुन हकीम, अल्लाह गालिब हिकमत वाला है। मैं कई मरतबा कह चुका हूं कि जो किसी भी आयत के आखिर में अल्लाह की सिफात आती है उन सिफात का उस आयत के टॉपिक के साथ, उस आयत के मजमून के साथ बड़ा गहरा ताल्लुक होता है। जैसे यहां पर अल्लाह गालिब है, हकीम है, इन सजाओं को अपने लिए जुल्म ना समझना, वो हकीम है, वो गालिब है, उसको पता है कि ये जुल्म है या नहीं, अगर जुल्म होता तो अल्लाह कभी अपने बंदों पर ये लागू ना करता। और आगे की सास का जिक्र आ रहा है और सूरतुल बकरा में आप पढ़ चुके हैं वलकुम फिल किसासि हयातुन या उलिल अलबाब, ए अकल वालों तुम्हारे लिए किसास में जिंदगी है, जब तुम बदले लोगे अल्लाह की हदूद को कायम करोगे तो तुम्हारे लिए इसमें जिंदगी है, अल्लाह की हदूद को कायम करने में तुम्हारे माशरे का अमन अमान सुकून है। देखिए जब एक बंदे का हाथ काटा जाएगा हजारों बंदों के दिल के अंदर क्या खौफ नहीं बैठ जाएगा। यह है शरीयत इस्लामिया के अंदर इस्लामी हदूद की के निफाज की बरकत और उनकी उनके निफाज का जो फायदा है। अल्लाह ने फरमाया फमन ताबा, बस जो तौबा करे, मिन बादी जुल्मी ही अपने जुल्म के बाद, वह असलहा और इस्लाह करे, फाइन अल्लाह तो बेशक अल्लाह यतूबु अलैही उसकी तौबा को कबूल करता है, इन अल्लाह बेशक अल्लाह गफूरुन मुआफ करने वाला, रहीमुन रहम करने वाला है। अलम तालम क्या नहीं आपने जाना, अन अल्लाह के बेशक अल्लाह लहू उसके लिए है क्या, मुल्क समावाती वल अर्द आसमानों और जमीन की बादशाहत, युअज्जिबु मन यशा वो अजाब देता है जिसको चाहता है,
यूआब्दिबो अजाब देता है मैयशा जिसको चाहता है, वह यग़फिरु और बख्शता है मुआफ करता है, ली मैयशा जिसको चाहता है, जिसको चाहता है अजाब देता है और जिसको चाहता है वो क्या करता है बोले वो मुआफ करता है, वो बख्शता है, यग़फिरु वो क्या कर देता है बख्श देता है मुआफ कर देता है। अल्लाह अकबर। अब देखें मिन बादी जुल्म ही के अल्फाज से क्या पता चला कि उससे ये ज्यादती हुई, उस पर हद कायम हुई, उसके बाद उसने तोबा की, अपनी इसलाह की, गुनाहों से रुक गया, दोबारा कभी चोरी चकारी नहीं की, तो यकीनन अल्लाह भी मुआफ करने वाला रहम करने वाला। इन अल्लाह गफूरुर रहीम, इन अल्लाह गफूरुर रहीम। अब सवाल भी किया गया, बड़ा जरूरी आप कह लीजिए कि ये टॉपिक है, एक शख्स ने कोई गुनाह तो कर लिया, अब ये गुनाह ऐसा है कि उस पर हद बनती है, उस पर हद बनती है, और इसके बारे में जो शरीयत इस्लामिया के अंदर जो मुसलमान हुक्मरान है उसको पता नहीं चला, या उस काम के मुतल्लिका जो इदारे हैं सिक्योरिटी के कोई भी इदारे उनको पता नहीं चला, उस हाकिम तक उस हुक्मरान तक ये बात नहीं पहुंची, ये बात उस बंदे के और अल्लाह के दरमियान रही और उस बंदे ने तौबा कर ली, अपनी इसलाह कर ली, तो अल्लाह मुआफ करने वाला है, नंबर एक। नंबर दो, दूसरी सूरत यह है कि हाकिम वक्त तक बात पहुंच गई, अब जब हाकिम वक्त तक बात पहुंच गई तो फिर उस पर हद का निफाज जरूरी है, जब उसको पता चल गया तो उस पर हद का निफाज। अब अगर वो बंदा आकर ये कहेगा कि मैंने तौबा कर ली, अपनी इसलाह कर ली, तो उसकी इस तौबा को नहीं माना जाएगा बल्कि उस पर हद कायम की जाएगी फिक की किताबों के मुताबिक। और यह टॉपिक बड़ी तफसील के साथ, यानी अगर हम सिर्फ इस बारे में या इस चीज और इसके जवाबित और शुरूत के बारे में गुफ्तगू करना चाहें तो शायद हमें घंटे के करीब वक्त दरकार होगा। अलबत्ता हाकिम वक्त तक जब भी किसी हद के बारे में पहुंच जाए और उस लिमिटेड वक्त के अंदर पहुंच जाए तो वह उस पर हद कायम करेगा, और अगर बंदे के और रब के दरमियान मामला रहा, बंदे ने तौबा वगैरह कर ली, तो अल्लाह फिर तौबा को कबूल करने वाला, मुआफ करने वाला, रहम करने वाला है। तो इसी तरह से अल्लाह ने देखिए क्या फरमा दिया, युआद्दिबु मन यशा व यग़फिरु लिमन यशा, अल्लाह जिसको चाहता है अज़ाब देते हैं, जिसको चाहते हैं मुआफ करते हैं, वल्लाहु अला कुल्ली शैइन क़दीर, और अल्लाह हर चीज पर क़ादिर है। जी आगे मजीद की सास के बारे में तफसील आ रही है, या अय्युहर रुसुल, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से फरमाया गया, ए रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, ला यहज़ुनका, ना परेशान करें आपको, ना गमगीन करें आपको, कौन, अल्लज़ीना, वो लोग जो युसारिऊना, जल्दी करते हैं, फिल कुफरी, कुफर में, वो लोग जो कुफर में जल्दी करते हैं वो आपको परेशान ना करें, मिनल्लज़ीना क़ालू, उन लोगों में से जिन्होंने कहा आमन्ना, हम ईमान लाए, भी अफवाहिम, अपने मुंहों से, उन्होंने कहा कि हम ईमान लाए, लेकिन उनका जो ईमान था वो सिर्फ उनके मुंहों की हद तक था, वलम तुमिन, और नहीं ईमान लाए थे कुलूबुहुम, उनके दिल, उनके दिल ईमान नहीं लाए थे, मतलब मुनाफिकीन, मुनाफिकीन का जिक्र चाह रहा है कि यहां पर मुनाफिकीन और यहूद का जो रवैया है या यहूद के अंदर जो मुनाफिकीन है, हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को कहते हैं हम तो अल्लाह के रसूलों पर ईमान लाने वाले हैं, और जब अपने लोगों की तरफ जाते हैं तो कहते हैं कि हम तो अपनी शरीयत को नहीं छोड़ेंगे, हम तो आपके साथ हैं, तो यहूद के अंदर भी मुनाफिकीन मौजूद थे और मुसलमानों के अंदर भी मुनाफिकीन मौजूद थे। यहूद के मुनाफिकीन का रवैया बिल्कुल मुसलमानों के मुनाफिकीन का रवैया जैसा था कि जब मुसलमानों से मिलते तो कहते हैं हम ईमान ले आए हैं, जब अपने लोगों की तरफ जाते तो कहते हैं हम तो आपके साथ हैं। तो यहां पर उनकी तरफ इशारा है कि मुंहों से ईमान लाए हैं लेकिन उनके दिल ईमान नहीं लाए, दिल ईमान नहीं लाए। तो पता चला ईमान के लिए तीन चीजें बहुत जरूरी हैं। अगर आप कहें कि आपका ईमान किन तीन चीजों से मुकम्मल होता है तो वो तीन चीजें कौन कौन सी तीन चीजें, वो तीन चीजें, सबसे पहली चीज अल इकरार बिल लिसान, जुबान से इकरार करना, जुबान से इकरार करना। दूसरी चीज, दूसरी चीज क्या है कि दिल से ईमान लाना, दिल से मानना, अत्तस्दीक बिल कल्ब, दिल से उस चीज की तस्दीक करना। और नंबर तीन, अमलुन बिल जवारेह, आमाल के जरिए उस चीज को जाहिर करना, आमाल के जरिए उस चीज को जाहिर करना। तो ये तीन आप कह लीजिए कि वो चीजें हैं जिनसे ईमान मुकम्मल होता है।
आपने जुबानों से इकरार भी किया, इकरार बिल लिसान भी किया, तस्दीक बिल कल्ब भी की, और फिर अमल बिल जवारे मतलब जिस्म के जरिए अमल भी करते हैं। ये नहीं कि एक बंदे ने जुबान से मान लिया, दिल से मान लिया, कभी जिंदगी में वो नमाज के करीब नहीं आया, तो क्या ये ईमान है? नहीं, ये ईमान नहीं है जी। अमल से जाहिर करके जो जो अमाल शरीयत इस्लामिया ने मुकर्रर किए, जब वो अमाल करेंगे तो ये आपके ईमान की निशानी है। आप नमाजें पढ़ेंगे, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया था कि जब किसी आदमी को देखो वो अल्लाह की मसाजिद के साथ इत्माम कर रहा है तो उसके लिए ईमान की गवाही दो। तो नमाज पढ़कर, जकात अदा करके, रोजे रख के, हज उमरा करके, शहादतें, तौहीद, इन सारी चीजों पर आकर, ये है अमाल के जरिए ईमान का इजहार जी। यही मौजू चल रहा है। अल्लाह ने बिल्कुल आखिर में क्या फरमाया, वह मिनल लदीन हादू, पहली कैटेगरी जिक्र हुई कि वो लोग जो दिलों से नहीं मान रहे, जुबानों से कहते हैं हम आमना हम ईमान लाए, ये पहली कैटेगरी। दूसरी वह मिनल लदीन हादू, और उन लोगों में से जो यहूदी हुए। तो ये दोनों आपको परेशान ना करें, ना यहूदी आपको परेशान करें, ना मुनाफिकीन आपको परेशान करें। अब यहूद की चंद सिफात का जिक्र है, गौर करें। पहले तर्जमा सुनते हैं, तर्जमा सुनने के बाद फिर हम आते हैं जी इसके मुख्तसर तफसीर की तरफ। समाउन लिल कज़िब, बहुत सुनने वाले हैं। सामीउन का मतलब होता है ना सुनने वाला, और उसका मुबालगा, समाउन, समाउन की जमा समाउन, बहुत ज्यादा सुनने वाले, या बाज तराजी में कान लगाकर सुनने वाले, बड़े गौर के साथ सुनने वाले। समाउन बहुत सुनने वाले, ले कौमिन आखरीन, दूसरी कौम से, लम या तू का जो आपके पास नहीं आए, जो कौम आपके पास आई ही नहीं उनकी बातों को सुनने वाले। युहर्रिफून अल कलीमा, पहली तो सिर्फ बयान होगी कि समाउन लिल कज़िब, झूठ को सुनने वाले हैं, झूठ को पसंद करते हैं, बोलना सुनना इसको पसंद करते हैं। दूसरी सिर्फ युहर्रिफून अल कलीमा मिन बादी मवादिही, के कलाम के दरमियान या कलाम की बात जगहों में तहरीफ करते हैं, तहरीफ तब्दीली करते हैं। और मैंने बताया था तहरीफ दो तरह की है, एक ये कि पूरे अल्फाज को ही बदल देते हैं, नंबर दो अल्फाज नहीं बदलते, उनके मानी और जो उससे मुराद होता है उसको बदल देते हैं। यकूलोना, कहते हैं इन ऊती तुम हाजा, अगर तुम ये दिए गए, फेल मजूल है इन ऊती तुम, अगर तुम दिए गए हाजा ये, फखुदूहू तो थाम, इसको पकड़ लो, वह इल्लम तो तू हूं, और अगर तुम ना दिए गए, वह इल्लम तो तव हूं, और अगर तुम ना दिए गए, फह दरू तो बचो। क्या मतलब इन आयात का? मतलब समझने के लिए हमें वो वाकया जानना पड़ेगा जिस वाकये के जिमन में इन आयात को नाजिल किया गया। यहूदियों में से दो लोग मर्दो खातून फहाशी के मुर्तकिब हुए, उनकी शरीयत के अंदर भी, तौरात के अंदर भी फहाशी करने वालों की सजा रजम थी, शादीशुदा। अब उन्होंने यह कहा कि हमारी शरीयत में तो सजा रजम करना है, तो क्यों ना हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से फैसला करवा लेते हैं, वो भी अल्लाह के रसूल हैं, तो शायद उनकी शरीयत के अंदर कोई नरम सजा हो। क्या हो जी? नरम सजा, तो हम उसके मुताबिक फैसला कर देंगे। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास आए और आकर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से पूछा कि आप अपनी शरीयत में फहाशी करने वालों की क्या सजा पाते हैं। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि तौरात के अंदर तुम्हारी शरीयत में उसका क्या हुक्म है? तो उन्होंने कहा हमारी शरीयत में यह है कि उनको जलील और रुसवा किया जाए, उनको जलील और रुसवा किया जाए और छोड़ दिया जाए। वो जो फहाशी करने वाले हैं मर्दों का, तो उनको जलील और रुसवा करके छोड़ दिया जाए। और उन्होंने क्या किया, अपने साथ तौरात लेकर आए और तौरात के उस हिस्से पर जहां पर फहाशी की सजा का जिक्र था वहां पर हाथ रख लिया। तो अब्दुल्ला बिन सलाम रजी अल्लाह तआला अन्हु, जो यहूद के आलिम थे, इस्लाम को भी कर चुके थे, उन्होंने अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को फरमाया, अल्लाह के रसूल इनसे कहिए जरा अपना हाथ उठाएं यहां से। जब उन्होंने हाथ उठाया तो तौरात के अंदर भी वही सजा लिखी हुई थी जो हमारी शरीयत में है, रजम करने की। तो यह है, अब जब उन्होंने कहा ना कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास चलते हैं, तो अब समझे, यकूलूना, वो कहते हैं इन ऊती तुम हाजा, अगर तुम ये चीज दे दिए गए, मतलब तुम्हारी ख्वाहिशात के मुताबिक फैसला हो गया कि रजम ना किया जाए, संसार ना किया जाए, बल्कि कुछ छोटी मोटी सजा दे दी जाए,
इन होती तुम हादा फखुदूहू, तो तुम उस फैसले को ले लेना। वह इल्लम तो तौहू, और अगर तुम ना दिए कि वो फैसला जो तुम चाहते हैं तो फाकदरू, तो बच जाना, ना मानना तुम। अल्लाह अकबर। अल्लाह ने फरमाया मैं यूरी दिल्ला हूं, और जिस शख्स के बारे में अल्लाह इरादा कर ले, जिस शख्स के अल्लाह इरादा कर ले फितनता हो, उसको फितने में डालना या उसको आजमाना, फलम तमली का लहू, बस आप हरगिज मलकियत नहीं रखेंगे लहू उसके लिए, मिन अल्लाह ही अल्लाह के मुकाबले में शैयन कुछ भी, आप अल्लाह के मुकाबले में उस बंदे के हक में कुछ भी किसी भी चीज की मलकियत नहीं रखेंगे। उलाइकल्लज़ीना, यही वो लोग हैं, लम युरीदिल्लाहु अय्युताहिरा कुलूबहुम, अल्लाह ने चाहा ही नहीं कि इनके दिलों को पाक करें, लम युरीदिल्लाहु, नहीं इरादा किया अल्लाह ने अय्युताहिरा, ये कि वो पाक करें कुलूबहुम, उनके दिलों को, लहुम उनके लिए, फिर दुनिया, दुनिया में खिज़्युन, रुसवाई है, वलहुम और उनके लिए, फिल आखिरत, आखिरत में आज़ाबुन अज़ीम, बड़ा अज़ाब है। तो देखिए दुनिया और आखिरत की दोनों सजाएं जिक्र हो गई, दुनिया में रुसवाई और आखिरत में बड़ा अज़ाब। और आप देख लीजिए, यानी ये वो आयात जिनके अंदर अहले किताब और खासकर यहूद की रुसवाई का जिक्र है, ये वो आयात है कि जिन आयात के नुज़ूल के वक्त सहाबा किराम के ईमान बढ़ गए कि अल्लाह अकबर। ये यहूद जिनकी रुसवाई के बारे में हमारी किताब कुरान मजीद के अंदर इशारा है, वाकईतन ये लोग मदीना के अंदर रुसवा हुए, इन्हें रुसवा करके मदीना से निकाल दिया गया, इनके अपने अमाल की वजह से, अहदों को तोड़ने की वजह से, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर जुल्म करने की वजह से, आपको जहर देने की वजह से, इनके अपने करतूतों के बाइस इनको जलील करके मदीना से निकाल दिया गया। जी आप जरा गौर करें, यहूद की सिफात ही चाह रही है, समऊन लिल कदीब, झूठ को सुनने वाले हैं, अक्कलून लिस्सुह, अक्कलूना बहुत खाने वाले हैं, लिस्सुह हराम को, सुह कहते हैं हराम, और हराम के अंदर भी जो कैटेगरी है रिश्वत की, रिश्वत की कैटेगरी, कि ये रिश्वत खाने वाले और झूठ सुनने वाले हैं। फइन जाऊ, बस अगर वो आए का आपके पास, आए आपने वाकया सुन लिया ना, अब आयत समझने में आसानी होगी, बस अगर वो आए आपके पास, फहकुम, तो ऐ मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आप फैसला कीजिए, बैनहुम उनके दरमियान, औ या अरिद अनहुम उनसे एराज कीजिए, या तो आप उनसे उनके दरमियान फैसला कीजिए या उनसे एराज कीजिए, मुंह मोड़िए, वह इन तो अरिद अनहुम, और अगर आप उनसे एराज करेंगे, फलें यदुर रूह का शैया, तो वह आपको हरगिज नुकसान नहीं पहुंचा सकेंगे। अगर आप उनसे एराज करेंगे तो वो आपको हरगिज नुकसान नहीं पहुंचा सकेंगे। जी वह इन हकम था, और अगर आप फैसला करेंगे तो कैसे करना है, फहकुम, आप फैसला कीजिए, बेनहुम उनके दरमियान, बिलकिश्ती इंसाफ के साथ, अगर फैसला करना भी है तो इंसाफ के साथ उनके दरमियान फैसला करें, इन अल्लाह बेशक अल्लाह युहिब्बुल मुक्सितीन, इंसाफ करने वालों को पसंद करता है, बेशक अल्लाह इंसाफ करने वालों को पसंद करता है। जी अगले मौजू की तरफ चलिए, वही वाकया है, उसी बारे में याद चाह रहे हैं, वकैफ युहक्किमूनका, और कैसे वो आपसे फैसला करवाते हैं, वकैफ और कैसे, युहक्किमूना वो आपसे वो फैसला करवाते हैं, का आपसे, वाइंदहुम और उनके पास, अत्तौरातु तौरात है, उनके पास तौरात मौजूद है, तौरात के अंदर इसकी यही सजा है जो हमारी शरीयत में है, तो वो आपसे फैसला कैसे करवाते हैं, सुम्मा फीहा हुक्मुल्लाह, उसमें अल्लाह का हुक्म है, सुम्मा यतवल्लौना, फिर वो फिर जाते हैं, मिन बाद ज़ालिका, इसके बाद, वमा उलाइका, और नहीं है वो बिल मुमिनीन, ईमान लाने वाले नहीं है वो, ईमान लाने वाले, तो यहूद के बारे में बता दिया गया कि वो ईमान लाने वाले नहीं है, कैसे ये लोग तौरात को छोड़कर आपके पास फैसला करवाने के लिए आते हैं। तो ये उन चीजों के बारे में कहा जा रहा है जिनकी तौरात के अंदर भी और हमारी शरीयत इस्लामी भी हुई, उनकी सजा क्या थी, उनकी सजा एक जैसी थी। जी अब तौरात के बारे में है, अल्लाह अकबर, आप हमारी शरीयत का दरमियाना मियाना रवि देखिए, मियाना रवि, वजअलनाकुम उम्मतन वसता, हमने तुम्हें दरमियाना उम्मत बनाया, फरमाया इन्ना अनजलना, बेशक हमने नाजिल किया, अत्तौराता तौरात को, फीहा उसमें हुदन हिदायत है,
वह नूर और नूर है यहकुम बिहन नबियून फैसला करते हैं इससे अंबिया अल्लज़ीना वो लोग जो असलमु इस्लाम लाए वो लोग जो इस्लाम लाए लिल्लज़ीना उन लोगों के लिए जो हादू यहूदी हुए वर रब्बानीयूना और रब वाले पहले भी ये लफ्ज गुजर चुका है दो मरतबा वर रब्बानीयूना और अल्लाह वाले वल अहबार और उलमा बनी इसराइल के उलमा को अहबार कहा जाता था बिमस्तहफिज़ू मिन किताबिल्लाह जो अल्लाह की किताब में से महफूज रखा गया बिमस्तहफिज़ू जो महफूज रखा गया मिन किताबिल्लाह अल्लाह की किताब या ये लोग जो अल्लाह की किताब में से जिसकी हिफाजत कर पाए हैं उसको याद रख पाए हैं वकानू और है वो अलैही उस पर शोहदा आ गवाह और वो इस पर गवाह है तो फरमाया फला तख्शवुन नासा पास आप लोगों से हरगिज मत डरिए वख्शौनी और मुझसे डरिए अहले इस्लाम को कहा जा रहा है कि आप लोगों से यानी अहले कुफर से ना डरिए मुझसे डरिए वला तश्तरू अहले किताब वला तश्तरू और ना बेचो भी आयाती मेरी आयात को समनन कलीला थोड़े दामों के बदले मतलब ये कि मेरी नाजल करदा किताब के अंदर तुम तहरीफ करते हो तब्दीलियां करते हो दुनियावी मामूली फायदे के बदले में तुम इसके अंदर ये काम करते हो वमन लम यहकुम और जो फैसला नहीं करेगा बिमा अंजल्ला उसके साथ जो अल्लाह ने नाजिल किया फाउलाइका तो यही वो लोग हैं हुमुल काफिरून जो काफिर हैं जो अल्लाह के उतारे हुए के साथ फैसला नहीं करेगा मतलब कुरान मजीद के मुताबिक फैसला नहीं करेगा तो यही कौन लोग हैं जालिम लोग हैं यही काफिर लोग हैं फौलाइका हुमुल काफिरून जी वह कतबना अलैहिम बनी इसराइल का जिक्र यह है हमने उन पर लिख दिया उनकी शरीयत में हमने उन पर लिख दिया क्या लिख दिया वह कतबना अलैहिम फीहा अन्न नफ्स बिन नफ्स जान के बदले जान है जान के बदले जान अगर कोई किसी जान को कत्ल करेगा तो उसके बदले में कत्ल किया जाएगा एक तो यह वाकया जो मैंने आपको सुनाया फहाशी के बारे में एक और वाकया भी पेश आया था बनू कुरेजा और बनू नदीर के दरमियान ये यहूद के दो कबाइल हैं कत्ल हो गया तो उन्होंने उस मामले में भी अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तरफ रुजू किया ताकि हमारी शरीयत वाला जो सख्त फैसला है हम उससे बच सके और अल्लाह के रसूल हमारे लिए कोई नरम फैसला फरमा दे तो अल्लाह ने उस बारे में भी इशारा किया कि हमने तो लिख दिया था उसमें कि अन्न नफ्स बिन नफ्स जान के बदले जान है वल आइन बिल आइन आंख के बदले में आंख है वल अनफ बिल अनफ नाक के बदले में नाक है वल उज़ुन बिल उज़ुन कान के बदले में कान है वस्सिन बिस्सिन दांत के बदले में दांत है वल जुरूह क़िसास वल जुरूह क़िसास और जख्म जो है कोई भी जख्म उसका किसास है जख्म का क्या है किसास फमन तसद्दका बिही बस जो इसका सदका कर दे फहुआ कफारतुल लहू तो ये उसका कफारा है जो इसको सदका कर दे तो ये उसका कफारा है वमन लम यहकुम और जो फैसला ना करे बिमा अंजलल्लाह उसके मुताबिक जो अल्लाह ने नाजिल किया फाउलाइका तो यही वो लोग हैं हुमुद्दालिमून जो जुल्म करने वाले हैं यही वो लोग हैं जो जुल्म करने वाले हैं तो जैसे हमारी शरीयत के अंदर जान के बदले में जान का कत्ल के बदले में कत्ल का या फिर अगर किसी ने कोई ज्याती की किसी के साथ तो उसके साथ वैसी ही ज्याती की जाएगी तो जैसी हमारी शरीयत के अंदर ये अहकाम मसाइल है तो उनकी शरीयत के अंदर भी सेम थे उनकी शरीयत के अंदर भी बिल्कुल ऐसे ही थे जी तो अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह रब्बुल इज्जत की तौफीक से हमने पेज नंबर 115 को मुकम्मल किया आखिरी पेज की तरफ बढ़ते हैं पेज नंबर 116 की तरफ इसमें देखें अब यहूद का और तौरात का जिक्र गुजरा तो अब हजरत ईसा अलैहिस्सलाम और इंजील का जिक्र है इन इस पेज के अंदर जी फरमाया वक़फ़ैना अला आथारिहिम हमने उनके पीछे भेजा वक़फ़ैना और हमने भेजा अला आथारिहिम उनके पीछे किसको यहूद या हजरत मूसा के पीछे हमने भेजा बेईसा बनी मरियम ईसा बिन मरियम को मुसद्दिकन लिमा वो तस्दीक करने वाले थे लिमा उस चीज की जो बेईना यदेही उनके सामने थी मिना तौरात तौरात में से तो याद रखिए
कोई भी नबी रसूल जो आते हैं वो अपने से पहली किताबों की तस्दीक करते हैं कि वो भी अल्लाह की तरफ से नाजिल करता थी। तो हजरत ईसा ने भी क्या की, तस्दीक की। उनकी सिर्फ क्या बयान हुई, मुसद्दिकल लिमा बैना यदैही मिनत तौरात व आतैनाहु, और हमने दी उनको यानी हजरत ईसा अलैहि सलाम को क्या दी, अल इंजील, इंजील फी ही उसमें हुदन हिदायत है, व नूर और नूर है, वह मुसद्दिकन और तस्दीक करने वाली है, मतलब इंजील तस्दीक करने वाली है, लिमा बैना यदैही जो उनके सामने है, जो उनके सामने है मतलब जो किताब उनके दरमियान मौजूद थी इंजील उसकी तस्दीक करने वाली, मिनत तौराती तौरात में से, वह हुदन और हिदायत है, वह मौईदतन और नसीहत है, लेकिन यह नसीहत किसके लिए है, लिल मुत्तकीन तकवा वालों के लिए, जो अल्लाह से डरने वाले हैं तो ये किताबें उनके लिए हिदायत है, उनके लिए तौरात भी हिदायत है, उनके लिए इंजील भी हिदायत है, उनके लिए कुरान मजीद भी हिदायत है। लेकिन याद रखिए कि ये जो हिदायत है ये कब तक है, जब तक अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तशरीफ नहीं लाए। जब अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तशरीफ ले आए तो उनके बाद अपनी शरीयतों को छोड़कर, तौरात को छोड़कर, इंजील को छोड़कर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर ईमान लाना जरूरी है। यहां पर जो जोर दिया गया वो उन वाकयात के जिम्मन में है कि उन वाकयात की सजा शरीयत इस्लामिया ने वही बरकरार रखी जो कि तौरात और इंजील के अंदर थी, जो कि तौरात और इंजील के अंदर थी। अब क्या होता है, यहूद को जब कोई सजा मुश्किल लगी, अब तब्दील नहीं कर सकते, तो उन्होंने अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास आकर रिक्वेस्ट कर दी। हालांकि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को भी बतला दिया गया कि ये जो रिक्वेस्ट हो रही है ये फैसला करवाने की नीयत से नहीं बल्कि ये मुश्किल से आसानी की तरफ आने की रिक्वेस्ट हो रही है। जी अल्लाह ने फरमाया वल यहकुम अहलुल इंजील, अहले इंजील को चाहिए कि वो फैसला करे, बिमा अनज़लल्लाह जो अल्लाह ने नाजिल किया, फी ही उसमें यानी इंजील में, यानी ये जिन चीजों की सजा आपसे आकर पूछ रहे हैं इसमें अपनी शरीयत को देख लें, सेम सजा है। और फरमाया वमन लम यहकुम बिमा अनज़लल्लाह, और जो अल्लाह के नाजिल करदा से फैसला ना करे, फौलाइका तो यही वो लोग हैं, हुमुल फासिकून जो फासिक हैं। अब जरा गौर करें, तीन आयात आई, तीन आयात, और तीन आयात के अंदर अल्लाह रब्बुल इज्जत ने उन लोगों का जिक्र किया जो अल्लाह की किताब के मुताबिक फैसले करने वाले नहीं। गौर करें जरा, पहले आई आयत नंबर 44, इसमें फरमाया वमन लम यहकुम बिमा अनज़लल्लाहु फौलाइका हुमुल काफिरून। फिर अगली आयत आई जी, वो आयत है आयत नंबर 47, उसमें दोबारा क्या फरमा दिया, फरमा दिया कि वमन लम यहकुम बिमा अनज़लल्लाहु फौलाइका हुमुल फासिकून, फासिक है, जालिम है, काफिर है, फासिक है, फाउलाइका हुमुल फासिकून। तीन मर्तबा अल्लाह रब्बुल इज्जत ने इन अल्फाज को दोहरा दिया। गौर करें ना, फासिकून है वो लोग, जालिमून है और वो लोग काफिरून है। पहले फरमाया काफिरून, फिर फरमाया जालिमून, और फिर क्या फरमाया, फासिकून। अल्लाह अब पहले तौरात का जिक्र हुआ, तौरात की सिफात जिक्र हुई, उसको नूर कहा गया, हिदायत कहा गया, फिर इंजील का जिक्र हुआ, उसकी सिफात जिक्र हुई, अब जिक्र हो रहा है, जिक्र हो रहा है अब कुरान मजीद का, अब जिक्र हो रहा है कुरान मजीद का। जी जी बिल्कुल, ये पेज नंबर 118 है, 118 चल रहा है हमारा। वह अनज़लना, और हमने नाजिल किया, इलैका आपकी तरफ, अल किताबा किताब को, बिलहक हक के साथ, मुसद्दिकन तस्दीक करने वाला है ये किताब कुरान मजीद, लिमा बैना यदैही जो उसके दरमियान है, जो उसके सामने है, लिमा बैना यदैही का मतलब है ना दो हाथ, बैना यदैही दोनों हाथों के दरमियान, मतलब दोनों हाथों के दरमियान से मुराद लिया जा रहा है सामने को, यानी जो उससे आगे है, कुरान से आगे जो कुछ है, वो किताबें हैं, चाहे वो तौरात है, चाहे वो इंजील है, चाहे वो सुहूफ इब्राहिम है, कोई भी किताब है हमारी शरीयत उसकी तस्दीक करने वाली, तो तस्दीक करने वाली है, लिमा बैना यदैही मिनल किताब व मुहैमिनन अलैही, मुहैमिन का क्या मतलब है, मुहाफिजन, हिफाजत करने वाली है उसकी, उसकी हिफाजत करने वाली है। जी
فَحْكُمْ بَيْنَهُمْ دیکھیں دوبارہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو مخاطب کیا گیا, آپ صلی اللہ علیہ وسلم فیصلہ کیجئے ان کے درمیان, بما انزل اللہ جو اللہ نے نازل کیا اس کے مطابق, وَلَا تَتَّبِعْ اور نہ پیچھے چلیں نہ آپ اتباع کریں, اہواءہم ان کی خواہشات کی, جیسا وہ فیصلہ کروانا چاہتے ہیں ویسے آپ پیچھے نہ چلیں ان کے, عَمَّا اس کے مقابلے میں جو جا اکا آیا آپ کے پاس, من الحق حق جو آپ کے پاس حق آ پہنچا تو آپ اس کے مقابلے میں ان کی خواہشات کے پیچھے نہ چلیں, وَلَوْ اور فرمایا لِكُلِّمْ جَعَلْنَا ہر ایک کے لیے ہم نے بنایا ہے, مِنْكُمْ تم میں سے شِرْعَةً شریعت سے ہے, شریعت دستور کے معنی میں ہے کیونکہ شریعت اصل میں قانون سازی کا نام ہے, اسلامی شریعت اسلامک قانون اسلامک لا, تو لِكُلِّنْ ہر ایک کے لیے تمام کے لیے ہم نے بنایا ہے کیا, شرعتن دستور و منہاجن اور راستہ, ولو شاء اللہ اور اگر اللہ چاہتا لجعلکم تو البتہ بناتا تمہیں امتا واحدہ ایک گروہ, اگر اللہ چاہتا تو تمہیں ایک گروہ بنا دیتا, ولیکن اور لیکن لیبلوکم تاکہ وہ تمہیں آزمائے, فیما آتاکم اس میں جو اس نے تمہیں دیا, اللہ نے جو تمہیں دیا وہ تمہیں اس میں آزمائے, تم نے کیا کرنا ہے, فَاسْتَبِقُوا الْخَيْرَاتِ خیرات نیکیاں, فَاسْتَبِقُوا سبقت لے جاؤ جلدی کرو آگے بڑھو ایک دوسرے سے آگے بڑھنے کو کوشش کرو, یہ سمجھو کہ یہ نیکی کا کام اگر میں نے نہیں کیا تو کوئی اور کر لے گا تو کیوں نہ میں کر لوں, فَاسْتَبِقُوا الْخَيْرَاتِ نیکیوں میں جلدی کرو, إِلَى اللَّهِ مَرْجِعُكُمْ جَمِيعًا اللہ ہی اللہ کی طرف مرجعکم تمہارا لوٹنا ہے, جمیعًا سب کے سب کا, تم سب کے سب کا لوٹنا اللہ ہی کی طرف ہے, فَيُنَبِّئُكُمْ پس وہ تمہیں خبر دے گا, بِمَا كُنْتُمْ فِيهِ تَخْتَلِفُونَ جس میں تم اختلاف کرتے تھے, تم دنیا میں جس چیز میں اختلاف کیا کرتے تھے وہ کل قیامت کے دن تمہیں اس بارے میں خبر دے گا, وہ تمہیں کل قیامت کے دن اس بارے میں خبر دے گا. جی تو آج کا ہمارا آخری ٹاپک ہے الحمدللہ, اور وہ ہے فیصلہ کیجئے قرآن سے, وَأَنِحْكُمْ بَيْنَهُمْ اور فیصلہ کیجئے ان کے درمیان, بما انزل اللہ جو اللہ نے نازل کیا, ولا تتبع اہواءہم اور نہ آپ پیروی کریں ان کی خواہشات کی, ان کی خواہشات کے پیچھے نہ چلیں, واحذرہم اور ان سے بچیے اور ان سے بچ کر رہیے, ان یفتنو کہیے کہ وہ آپ کو فتنے میں ڈال دیں گے, ان بعد ما انزل اللہ اس بعض چیز سے جو اللہ نے نازل کیا, لے کا آپ کی طرف جو اللہ نے آپ کی طرف نازل کیا اس سے یہ آپ کو فتنے میں ڈال دیں گے, وَإِنَّ كَثِيرًا مِّنَ النَّاسِ اور لوگوں میں سے بہت زیادہ, لَفَاسِقُونَ البتہ فاسق ہیں, لوگوں میں بہت سے ایسے لوگ ہیں جو فاسق ہیں, اللہ نے فرمایا أَفَحُكْمَ الْجَاهِلِيَّةِ يَبْغُونَ کیا پس وہ جاہلیت کے فیصلے کو تلاش کرتے ہیں, أَفَحُكْمَ الْجَاهِلِيَّةِ کیا پس جاہلیت کے حکم کو جاہلیت کے فیصلوں کو, يَبْغُونَ وہ تلاش کرتے ہیں, مطلب ان میں یہ ہوتا تھا اسلام سے قبل کہ وہ ان کے جو روحبان دیندار لوگ تھے ربانیون یا احبار, جب کوئی گناہ کر لیتا تو وہ کتاب یعنی ان کی تورات کے اندر جو سزا ذکر تھی اس کو چھوڑ کر, اس کو چھوڑ کر وہ کیا کیا کرتے تھے, اس کو چھوڑ کر وہ کچھ آسان چیز کو لینے کی کوشش کیا کرتے تھے, اس کو چھوڑ کر وہ آسان چیز کو لینے کی کوشش کیا کرتے تھے, اللہ نے فرمایا فَإِن تَوَلَّوْا پس اگر وہ پھر جائیں, فَعْلَمْ تو جان لیجئے, اگر وہ پھر جائیں تو جان لیجئے, اَنَّمَا يُرِيدُ اللَّهُ یہ کہ اللہ چاہتا ہے, اَنْ يُسِيبَهُمْ کہ پہنچائے انہیں, بِبَعْضِ ذُنُوبِهِمْ ان کے بعض گناہوں کا بدلہ, با یہاں بدلے کے معنی میں ہے, اللہ یہ چاہتا ہے کہ انہیں ان کے گناہوں کا بدلہ دے, اگر وہ پھر جاتے ہیں تو آپ پریشان مت ہو, آپ یہ جان لیں کہ اَنَّمَا يُرِيدُ اللَّهُ اَنْ يُسِيبَهُمْ بِبَعْضِ ذُنُوبِهِمْ, وَإِنَّ كَثِيرًا مِّنَ النَّاسِ اور بے شک لوگوں میں سے بہت زیادہ, لَفَاسِقُونَ البتہ فاسق ہیں, أَفَحُكْمَ الْجَاهِلِيَّةِ يَبْغُونَ کیا وہ جاہلیت کے فیصلے تلاش کرتے ہیں, وَمَنْ أَحْسَنُ مِّنَ اللَّهِ حُكْمًا اور اللہ سے اچھا کون ہے فیصلہ کرنے میں, اچھا کس کے لیے, لِقَوْمِ يُوقِنُونَ یقین رکھنے والے قوم کے لیے, جو قوم یقین رکھتی ہے تو اللہ سے اچھا کون ہے ان کے لیے فیصلہ کرنے میں, اللہ اکبر. تو الحمدللہ اللہ رب العزت کی توفیق سے ہم نے آج کے 5 صفحات کو مکمل کیا, آج ہمارا چھٹا پارا تھا اور اس کے ہم نے 5 صفحات پڑھے, ہمارا
24वां सेशन मतलब आखिरी लेसन सबक नंबर 24 वो बाकी है। होना तो ये चाहिए था कि हम कल आपकी क्लास लेते, लेकिन कल क्लास हम नहीं ले पाएंगे, तो दो दिन का बीच में गैप है। आज 7 मई है, 8 और 9 मई यानी हफ्ता और इतवार का दो दिन हम इंशाल्लाह रेस्ट करेंगे। आप अच्छी तरह से दोहराई कीजिए। और जो आपकी 10 मई है सोमवार का दिन, मंडे का दिन, सेम टाइम पर इंशाल्लाह हमारी क्लास होगी, इंशाल्लाह हमारी क्लास होगी। बारकल्लाहु फीकुम। और आखिरी जो क्लास होगी उसके अंदर फिर जो लेवल 2 है उसकी भी सारी तफसीलात इंशाल्लाह आपको बता दी जाएंगी। और वीडियोज और स्लाइड इंशाल्लाह बिल्कुल ग्रुप के अंदर उम्मीद है कि आजकल ही शेयर कर दी जाएंगी, जितने लेक्चर्स हो चुके हैं उनकी। तो इसी पर इक्तिफा करते हैं, कफारे मजलिस की दुआ भी पढ़ी, अल्लाह रब्बुल इज्जत हमें इल्मे नाफे की तौफीक अता करे। अकूल कौली हादा अस्तगफिरुल्लाह ली व लकुम व लिसाइरिल मुस्लिमीन मिन कुल्लि ذنبٍ व सल्लल्लाहु तआला अला नबिय्यिना मुहम्मदिन व अला आलिही व सहबिही अजमाईन। सुभानकल्लाहुम्मा व बिहमदिका अशहदु अल्ला इलाहा इल्ला अंता अस्तगफिरुका व अतूबु इलैक। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।